हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका। कैसे हैं आप सब? आशा करता हूँ आप सब मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। दोस्तों, आज का विषय है रात में गुनगुना पानी पीने के फायदे। रात में गुनगुना पानी पीने से क्या क्या फायदे हो सकते हैं? क्या क्या फायदे हो सकते हैं दोस्तों? जैसे सांस की नली जो है अच्छा से खुलने लगता है। सांस की नली जो है अच्छा से खुल जाएगा रात में गुनगुना पानी पीने से। और क्या है ना, और क्या फायदा होगा? जैसे नींद में जो है किसी को खर्राटे की आवाज आती है, बहुत जो है बजता है, मुंह जो है, नाक जो है, खर्राटे की आवाज आती है, वो धीरे धीरे रात में गुनगुना पानी पीने से बिल्कुल ठीक हो जाएगा। किसी किसी को बहुत परेशानी रहता है, खर्राटे की आवाज आना, सांस लेने में तकलीफ हो जाता है, तो सांस की नली जो है अच्छी तरह खुल जाएगा गर्म पानी पीने से। आशा करता हूँ रात में गर्म पानी पीने के बाद ही सोएं। गुनगुना पानी पिए, घूट घूट करके पिए, सिप सिप करके पिए, मुंह में जो है पानी डालें और घुमा घुमा के आराम से पिए। उससे क्या होगा, हमारे मुंह के जो सलाइवा है वो आसानी से हमारे शरीर में चला जाएगा, लीवर मजबूत हो जाएगा, किडनी मजबूत होगा, पाचन क्रिया मजबूत होगा। तो आशा करता हूँ ऐसा करेंगे आप लोग। जय हिंद दोस्तों।